एक ब्लॉगर बच्चे बच्चियां हैं, उन्होंने एक कुत्ता पाल रखा है और उसको वो बच्चे की तरह रखते हैं। तो वो घूमने के लिए गए थे तो वो केदारनाथ भी चले और केदारनाथ उन्होंने उस कुत्ते से नंदी जी को दोनों पंजे आगे करके प्रणाम करवाया, तिलक लगा। तो मैंने भी देखा किसी ने उसको धमकी दी थी। मेरे से पत्रकार पूछ रहे थे कि आपका क्या कहना है। मैंने कहा क्या कहना है यार, वो जो कुत्ता वहां तक गया था वो सही भगवान के पास गया था, क्योंकि महादेव तो केवल दो लोगों के देवता हैं, या तो देवताओं के देवता हैं या पशुपतिनाथ के रूप में पशुओं के देवता हैं।